हाय गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आप कैसे हैं? आई होप आप अच्छे ही होंगे। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा जमाली कमाली मस्जिद, जो कि काफ़ी हॉन्टेड बताई जाती है, क्योंकि फ्रेंड्स वहाँ के स्थानीय लोगों का कहना है कि शाम के समय जब अंधेरा होता है तो उन कब्रों में से काफ़ी आवाज़ें आती है नमाज़ पढ़ने की। अब आती है कि नहीं आती हो तो कह नहीं सकते फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ के स्थानीय लोग तो यही कह रहे हैं, बता रहे, मतलब मानना है वहाँ के स्थानीय लोगों का। और बता दूं फ्रेंड्स, वहाँ का जो इतिहास है काफ़ी अच्छा है। तो चलते हैं और आपको वहाँ का पूरा जो भी इतिहास है वो दिखाते हैं और व्यू दिखाते हैं, कितना हॉन्टेड है कितना नहीं है। तो लेट्स स्टार्ट। सो फ्रेंड्स, हम जा रहे हैं जमाली कमाली के पास, क्योंकि थोड़ा ये जंगल एरिया टाइप से देख सकते हैं। आप आना तो यहाँ पे मतलब अकेले मत आना, एक दोस्त के साथ ही ज़रूर आना, अकेले यहाँ पर घूमने मत आना, थोड़ा जंगल टाइप से एरिया है। तो ये देख सकते हैं जमाली कमाली का रास्ता ये रहा, सामने ही दिख रहा है आपको। तो आपको अंदर से पूरा दिखाते हैं नज़ारा। और ये देख सकते हैं जमाली कमाली की पूरी ये बाउंड्री है, बाहर से ये देख सकते हैं पूरा, और रहा सामने गेट। तो वहाँ से चलते हो और अंदर से पूरा आपको जमाली कमाली का जो भी इतिहास है वो सारा चीज़ दिखाते हो। जहाँ पे सुल्तान मूवी की शूटिंग हुई थी वो भी दिखाएंगे हम आपको। तो ये देख सकते हैं काफ़ी लोग अंदर से घूम के आ रहे, तो हम भी चलते हैं अंदर। तो ये रहे, मेरा दोस्त पहले आके चला गया अंदर। तो ये देख सकते हैं आसपास का ये पूरा एरिया जमाली कमाली, और यहाँ पे कुछ बोर्ड पे लिखा है लेकिन दिख नहीं रहा साफ साफ, तो मैं आपको आगे बता दूँगा। बाकी ये आंगन देख सकते हैं आसपास के पूरा, ये देखिए जो आप देख रहे हो दीवार से, उसी के पीछे मतलब जमाली और कमाली कवर रखे। तो पहले आपको मस्जिद दिखा देता हूँ और वहाँ पॉइंट दिखाता हूँ जहाँ पर सुल्तान मूवी की शूटिंग हुई थी। तो आप ये देख सकते हैं एक हाउस टाइप सा बना हुआ है, इसी में सुल्तान जो हमारे सलमान भाई थे यहीं इसी में खड़े होकर मतलब कपड़े धो रहे थे। आपको देख के ध्यान आ रहा होगा, देखिए अभी आपको ध्यान आएगा। और बाकी जो आप पेड़ वेड़ देख रहे हैं यहाँ पे मतलब पूरा अखाड़ा बनाया गया था मट्टी डाल के इसे, जब सुल्तान मूवी की शूटिंग हो रही थी। और बाकी ये देख सकते हैं जमाली कमाली, बीच में एक बड़ा सा गुम्बद है, मेन सेंटर यही है। इसे भी रेड एंड स्टोन से बनाया गया है। और बता दो फ्रेंड्स, ये जो आप जमाली कमाली मस्जिद देख रहे हैं इसे 1528 में बाबर ने बनवाया था। यहीं पे मतलब हजरत जमाली अल्लाह की इबादत किया करते थे उस टाइम पे। और फ्रेंड्स बता दूँ 1536 में मतलब हजरत जमाली की मृत्यु हो जाती है, तो उनको इसी मस्जिद के आंगन में दफनाया जाता है। और ये भी बता दूँ जो उनके साथी कमाली थे उनको भी इन्हीं के बगल में मतलब दफनाया गया था इसी आंगन में मस्जिद के। तो वो आंगन आगे के साइड है, तो मैं आपको दिखाऊंगा। पहले अंदर चलते और आपको मस्जिद दिखाते हैं बढ़िया से, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ के स्थानीय लोग बताया करते हैं ये जो आप मस्जिद देख रहे हैं ये काफ़ी डरावनी है, क्योंकि रात के समय इस मस्जिद से काफ़ी आवाज़ें आया करती है। और ये भी बताया जाता है यहाँ पे रात के समय मतलब जिन्नात अल्लाह की इबादत किया करते हैं, और काफ़ी आवाज़ें आया करती है इस मस्जिद से पूरी। इस वजह से इसको भूतिया मस्जिद भी कहा जाता है, काफ़ी हॉन्टेड मस्जिद है। इस वजह से यहाँ पे 5 साढ़े 5 बजे के बाद फिर एंट्री नहीं है। जो आपने गार्ड्स वो भी 5 बजे के बाद चले जाते हैं यहाँ से। पहले ये भी जो मस्जिद आप देख रहे हो गवर्नमेंट के प्रोटेक्शन में नहीं थी, लेकिन आज गवर्नमेंट के प्रोटेक्शन में है ये मस्जिद। और सोचिए फ्रेंड्स उस समय सुल्तान मूवी की शूटिंग किस हिसाब से यहाँ पे की गई होगी, क्योंकि काफ़ी हॉन्टेड बताया जाता है। तो यहाँ पे क्या पता उस समय कई सारे लोग होंगे तो इतना नहीं एहसास हुआ होगा उन लोगों को भी, लेकिन फिर भी फ्रेंड्स देख सकते हैं मस्जिद आज भी ऐसी की वैसी है, ज़्यादा कोई वैसा डैमेज नहीं दिख रहा है, काफ़ी मजबूती के साथ खड़ी हुई है, ये देख सकते हैं पूरा। और बाकी अगर फ्रेंड्स आप बताना ये भी मतलब आपको ये मस्जिद हॉन्टेड लगी या नॉर्मली है हॉन्टेड की नहीं है। बाकी अगर आपको यहाँ पे घूमने आना है तो ये कुतुब मीनार इसका नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है, फिर वहाँ से आप जब लोकेशन में डालेंगे जमाली कमाली मस्जिद तो आप यहाँ पे घूमने के लिए आ सकते हैं। बाकी ये नज़ारा देखिए फ्रेंड्स, यहीं पे मतलब सुल्तान की मूवी में जो सलमान भाई थे हमारे यहीं पे बैठ के खाना खाया करते थे। आपको देख के ध्यान आ रहा होगा, देखिए। और फ्रेंड्स देखिए मस्जिद का मेन मेहराब, ये देख सकते हैं ऊपर कुरान की आयतें लिखी हुई है और नीचे मेहराब सा बना हुआ है, ये देख सकते हैं। ये देखिए जूम करके आपको दिखा रहा, ये कुरान की आयतें लिखी हुई है, ऊपर एकदम छोटे छोटे मेहराब भी बने रखे हैं, ये देख सकते हैं। और नीचे जो आप मेहराब देख रहे हैं इसी में मतलब इमाम साहब खड़े होके
नमाज़ पढ़ाया करते थे। बाकी फ्रेंड्स आगे चलते आपको वो दिखाते हैं आंगन जहाँ पे मतलब जमाली और कमाली की कब्र रखी हुई है। तो आगे चलते आपको दिखाते हैं वो रास्ता, इसी के जस्ट इसी बगल में है जो आपने अभी वाइट कलर के पोर्शन देख रहे हो सामने, वहीं पे ही है। हालांकि ताला बंद दिख रहा है आप फ्रेंड्स, फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ अंदर से अच्छे से नज़दीक चल के। उससे पहले देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक जीना दिखेगा आपको मस्जिद के पास, ये देखिए ये रहा। हालांकि बंद है, काफ़ी समय के बाद ये मस्जिद के ऊपर जाने का रास्ता था, बंद कर रखा है। बाकी आपको ये मस्जिद दिखाता हूँ अंदर से। इसी में से मतलब फ्रेंड्स कहा जाता है आवाज़ें आया करती है नमाज़ पढ़ने की। ये देखिए जो आप मेहराब टाइप से बना हुआ देख रहे गोल गुम्बद, ये जमाली की है जो आप देख रहे घर टाइप में एक बना है, और एक गोल टाइप गुम्बद में बना है वो कमाली की कब्र थी। ये पूरा देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे। और एक कब्र तो यहीं बगल में ही दिख रही है, आप जो ये देख रहे हैं, ये देखिए एक कब्र तो यहीं दिख रही है। बाकी ये सामने वाली जो आप देख रहे हैं जमाली की थी, और जो इसके बगल में जो गुम्बद टाइप में आपने देखा था वो कमाली की थी। ये देख सकते हैं 1526 में जब मृत्यु हो गई थी तो दोनों को मतलब यहीं पे बगल में ही दफनाया गया था, जमाली और कमाली को भी। फ्रेंड्स आज भी इन कब्रों में से अल्लाह की इबादत करने की आवाज़ें आया करती हैं।